Hello friends, welcome to my channel. Today we discuss important terms in surface finishes. Okay friends, and my last video जो मैंने यूनिट वेट ऑफ कंस्ट्रक्शन मटेरियल और बिल्डिंग मटेरियल पे बनाई थी उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो प्लीज फ्रेंड्स उसे आप लोग वॉच करें एंड शेयर करें. तो फ्रेंड्स please friends like and subscribe my channel and press bell icon, get notification, get more videos. Please friends subscribe my channel. Let's start. Okay friends, तो important terms in surface finishes. तो फर्स्ट टर्म जो हमारी होती है वो होती है क्रेजिंग. क्रेजिंग होती है दरारे पड़ना. तो क्रेजिंग होती क्या है, चलिए हम देखते हैं. In concrete is the development of a network of some random cracks or fissures on the surface layer. These cracks are rarely more than 3 mm deep and crazing is fine cracking. Okay friends, तो ये क्या होती है, आपने देखा होगा कि आपके वॉल्स पर या आपके घरों के वॉल्स पर या रूफ पर या स्लैब्स पर एक बहुत ही महीन सी क्रैकिंग, बाल सी महीन, इसीलिए मैंने फ्रेंड्स यहाँ पे फाइन यानी महीन लिख दिया हुआ है कि आप लोग इससे पता चल जाए. बिल्कुल ही महीन सी जो होती है क्रैकिंग वही होती है क्रेजिंग. यहाँ पे लिखा हुआ है क्रेजिंग इज फाइन क्रैकिंग. ओके फ्रेंड्स, और ये बहुत ही कम चांस में 3 mm से एक्स्ट्रा होती है. वैसे तो ये होती है 3 mm, बट बहुत ही कम चांस में 3 mm से एक्स्ट्रा हो जाती है. ओके फ्रेंड्स, देन सेकेंड जो हमारा है वो है ब्लिस्टरिंग. ओके फ्रेंड्स, ब्लिस्टरिंग. अब ब्लिस्टरिंग क्या होता है ये फ्रेंड्स देखते हैं. ब्लिस्टरिंग को हम कहते हैं फफोले पड़ जाना. ओके फ्रेंड्स, फफोले पड़ जाना क्या होता है. दिस डिफेक्ट इज फाउंड इन लाइम प्लास्टर बिकॉज प्लास्टर इज अनस्लैक्ड और पार्टली extinguished lime is used. Then its particles after being plastered quench and swell after getting moisture from the atmosphere. That leads to blisters on the surface of the lime plaster and the plaster begins to crumble. Okay friends, तो ब्लिस्टरिंग फफोले पड़ जाना क्या है. ये जो ब्लिस्टरिंग ज्यादातर होते हैं वो होते हैं चूना प्लास्टरिंग में. मतलब हम जो चूना से प्लास्टरिंग करते हैं वो उनमें होता है. ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हम कम बुझा हुआ चूना या बिना बुझा हुआ चूना हम अपने लाइम प्लास्टर में यूज कर लेते हैं. ओके फ्रेंड्स, और बाद में ये एटमॉस्फेयर में जाके नमी जो होती है वो फिर बुझने लगता है. नमी पाकर वो बुझने लगता है और उसके बाद से ब्लिस्टर्स उसमें होने लगते हैं. ब्लिस्टर यानी फफोले उसमें पड़ने लगते हैं और फफोले पड़ने के बाद वो प्लास्टर जो होता है वो टूट के गिरने लगता है. जो हमारे फफोले बन जाते हैं वो गिरने लग. ओके फ्रेंड्स, देन थर्ड जो है वो हमारा है रेंडरिंग. अब रेंडरिंग क्या होता है, ये बात अब जो है इंजीनियरिंग लैंग्वेज में प्लास्टरिंग करने को ही रेंडरिंग कहते हैं, इसलिए प्लास्टरिंग इज आल्सो नोन एज रेंडरिंग. ओके फ्रेंड्स, रेंडरिंग ही प्लास्टरिंग करने को कहते हैं. ओके फ्रेंड्स, देन नेक्स्ट जो टर्म्स हमारा है वो टर्म्स है डबिंग. ओके फ्रेंड्स, डबिंग होता है समतल करना या बराबर करना. ओके फ्रेंड्स, तो क्या होता है डबिंग में, चलिए देखते हैं. इन डबिंग प्रोसेस प्लास्टरिंग ऑफ द बेस सरफेस बाय फिलिंग एंड लेवलिंग बिफोर प्लास्टरिंग. डबिंग प्रोसेस में क्या होता है कि किसी भी वॉल को या रूफ को हम प्लास्टरिंग करने से पहले उसके आधार सतह को हम भरते हैं या बराबर करते हैं. उसी प्रोसेस को हम डबिंग कहते हैं. ओके फ्रेंड्स, उसी प्रोसेस को हम डबिंग कहते हैं. एंड देन नेक्स्ट जो है हमारा वो है हैकिंग. हैकिंग होता है खुरदुरा करना. आप लोग फ्रेंड्स वो हैकिंग मत समझ जाइए जो हैक करते हैं. ये है हैकिंग. हैकिंग मीन्स होता है खुरदुरा करना. ओके फ्रेंड्स, द बेस सरफेस ऑफ द प्लास्टर व्हेन रफ विद एन इंस्ट्रूमेंट और टूल्स इज कॉल्ड हैकिंग. किसी भी आधार सतह को, ओके फ्रेंड्स, उसको रफ करने के लिए हम किसी इंस्ट्रूमेंट प्लास्टर किए हुए सतह को हम रफ करने के लिए या खुरदुरा करने के लिए हम खुरदुरा करते हैं किसी टूल से. ओके फ्रेंड्स, टूल से हम खुरदुरा करते हैं, इसी को हम हैकिंग कहते हैं. ओके फ्रेंड्स, एंड देन जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है एफ्लोरेसेंस. एफ्लोरेसेंस होता है लोना या सोरा लग जाना. ये क्या होता है ये आप बहुत कम पढ़े होंगे. ये लोना या सोरा लग जाना ये क्यों होता है. ओके फ्रेंड्स, ये देखिए
when bricks or water salts when bricks or water salts used in masonry are exist in quantity, it gets moisture and appears as a white fuzzy layer on the plaster surface. This causes the plaster surface to be unsightly and to fall. Okay friends, तो ये क्या होता है, जब हम चिनाई मशीनरी में इस्तेमाल की गई ईंट जो होती है या सॉल्टी वाटर अधिक मात्रा में होते हैं, ओके फ्रेंड्स, तो यह नमी पाकर सतह पर सफेद भुरभुरी परत के रूप में आने लगते हैं। इससे प्लास्टर सतह भद्दी लगने लगती है और यह झड़कर छूट जाती है। आपने देखा होगा अपने घर में कि एक सफेद भुरभुरी परत दीवार पे हो जाती है और वो छूट के गिरने लगती है, इसी को हम कहते हैं एफ्लोरेसेंस। ओके फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी एंड प्लीज फ्रेंड्स like and subscribe my channel and press bell icon for get notification. Thank you guys.